Hello friends, welcome to another new session of Smita classes. Today we will be dealing with the 10th chapter of literature book of standard 5. The name of the book is Usher In and it is a 10th chapter. It is a poem and the name of the poem is The Wonderful World. The poet of this poem is William Brightly Rands. The poem is The Wonderful World. We will start reading. Great, white, beautiful, wonderful world, with the wonderful water round you curled, and the wonderful grass upon your breast, world, you are beautifully dressed. The wonderful air is over me, and the wonderful wind is shaking the tree. It walks on the water and whirls the mills, and talks to itself on the tops of the hills. You friendly earth, how far do you go, with the wheat fields that nod and the rivers that flow, with cities and gardens and cliffs and isles and people upon you for thousands of miles. Ah, you are so great and I am so small. I tremble to think of you, world at all. And yet when I said my prayers today, a whisper inside me seemed to say, you are more than the earth, though you are such a dot. You can love and think and the earth cannot. ठीक है, तो ये जो वंडरफुल वर्ल्ड है, हमारे आसपास की जो ये बहुत ही अच्छी दुनिया है, उसके बारे में यह पोएम लिखा है. पोएट कह रहे हैं कि बड़ा और बहुत ही विशाल, ये सुंदर, ये अद्भुत दुनिया जो है, उसमें क्या है, वंडरफुल वाटर राउंड यू कर्ल्ड, है ना. चूँकि यहाँ पे बहुत पानी है, ओशंस में, सीज में, रिवर्स में घूम घूम के इधर उधर, कर्ल मतलब घुमावदार रिवर्स है, नदियाँ, ओशंस है, सब है. तो उसी को वो बोल रहा है, वंडरफुल वाटर राउंड यू कर्ल्ड एंड द वंडरफुल ग्रास अपॉन योर ब्रेस्ट. हाँ, और वो बोल रहा है ये जो ज़मीन है जिसके चेस्ट के ऊपर इतने अच्छे घास उगे हुए हैं, हाँ, उसके बारे में वह बोल रहा है. वर्ल्ड यू आर ब्यूटिफुली ड्रेस्ड. हाँ, वो कह रहा है कि ये जो वर्ल्ड है, मतलब कि ये जो दुनिया है, यह जो अर्थ है, उसको ये ड्रेस है उसका. हाँ, उसने ये ड्रेस पहन रखा है, घास है उसके ऊपर ड्रेस पे कहीं, और कहीं घूमती हुई नदियाँ हैं. तो वो बोल रहे कि तुम बहुत ही सुंदर से ड्रेस करके रखे हो, अच्छे से कपड़े पहने हुए हैं तुमने, सुंदर से सजे हुए हो. मेरे द वंडरफुल एयर इज़ ओवर मी, मेरे ऊपर इतनी अच्छी हवा बह रही है. हाँ, और ये जो इतनी तेज़ और अच्छी हवा बह रही है, वो इन पेड़ों को भी हिला रही है, शेकिंग द ट्री. इट वॉक्स ऑन द वाटर एंड वर्ल्स द मिल, यह जो हवा है वो पानी पे भी चलती है. कैसे वो ऐसा बोल रहा है? क्योंकि समुद्र के पानी में लहरें उठ रही हैं, इसीलिए. एंड वर्ल्स द मिल्स, है ना. इसमें वो क्या कह रहा है, इसमें वो विंड मिल के बारे में बोल रहा है कि जो विंड मिल सब है वो हवा से ही चल रहा है, और हवा से वो विंड मिल के जो ब्लेड्स हैं वो गोल गोल घूम रहे हैं. वर्ल्स द मिल्स मतलब मिल के ब्लेड्स गोल गोल घूम रहे हैं. एंड टॉक्स टू इटसेल्फ ऑन द टॉप ऑफ द हिल्स, जब आप हिल्स के ऊपर जाएंगे, पहाड़ के ऊपर, तो हवा बहुत ज़ोर से चलती है और एक तरह की साउंड आती है, एक तरह की आवाज़ आती है. ऐसा लगता है जैसे हवाएं खुद से ही बातें कर रही हैं. फिर बोल रहा है कि ये पृथ्वी तुम कितने फ्रेंडली हो, यू फ्रेंडली अर्थ, हाउ फार डू यू गो, आखिर तुम कितने बड़े हो. हाँ, तुम्हारे ऊपर इतना सारा वीट का फील्ड से, है ना, गेहूं के खेत है तुम्हारे ऊपर, नदियां हैं जो बहती रहती हैं, सिटी है, गार्डन्स है, क्लिफ्स है ना, छोटे छोटे ढलाव वाले पहाड़ हैं, आइसल्स है, और लोग तुम्हारे ऊपर हैं, थाउजेंड्स ऑफ माइल्स, दूर दूर तक तुम्हारे ऊपर लोग भी बसे हुए हैं. तो आखिर तुम कितने वास्ट हो, कितना तुम बड़े हो, ये कुछ पता ही नहीं चलता, इतने सारे चीज़ों, और तुम इतने ग्रेट हो, तुम इतने महान हो, तुम इतनी सारी चीज़ों को होल्ड करके रखे हो, और मैं इतना छोटा हूँ. मैं जब तुम्हारे बारे में सोचता हूँ तो मैं काँप जाता हूँ कि मैं इतना छोटा सा हूँ और तुम इतने विशाल, इतने बड़े हो. और पर फिर भी आज जब मैं अपना प्रेयर कहता हूँ, हर दिन, है ना, बच्चे प्रेयर करके सोते हैं या खाने के पहले प्रेयर करते, तो आज भी जब मैं प्रेयर करता हूँ, विस्पर इनसाइड मी सेम टू से, कोई फुसफुसा के मेरे भीतर कोई कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि कोई फुसफुसा के मेरे भीतर कह रहा है, यू आर मोर देन द अर्थ, दो यू आर सच अ डॉट, यू कैन लव एंड थिंक एंड द अर्थ कैन नॉट. हाँ, मेरे भीतर से एक आवाज़ आ रही है जो फुसफुसा के मुझे कह रही है कि तुम अर्थ से भी ज़्यादा हो. हाँ, ऑल्दो तुम एक डॉट हो, इस बड़े अर्थ के सामने तुम एक छोटे से डॉट के ही समान हो, इतने छोटे हो तुम. हाँ, फिर भी तुम अर्थ से ज़्यादा हो. क्यों?
क्योंकि तुम लव कर सकते हो, दूसरे को प्यार दे सकते हो और सोच सकते हो, जो कि ये पूरी पृथ्वी नहीं कर सकती है ना। पृथ्वी ना सोच सकती है, ना दूसरे को प्यार दे सकती है, वो तुम ही कर सकते हो। ऑल्दो तुम इतने बड़े पृथ्वी के सामने एक छोटे डॉट के ही समान हो, फिर भी जो तुम कर सकते हो ये पृथ्वी नहीं कर सकती है। यही इस पोएम में पूरा समझाया गया है बहुत अच्छे से। और इस पोएम में सारे जितने वर्ड्स यूज़ किए हुए हैं ये सब तो आप समझते हैं सारे वर्ड्स का मीनिंग। इसमें बस एक नया वर्ड है आइसेल्स है, ISLES है। आइसेल्स तो एक्चुअली वो आइलैंड को छोटा करके पोएट आइसेल्स बोल रहे हैं। एक जो छोटा टापू होता है उसी को वो छोटा करके आइसेल्स बोल रहे हैं। और क्लिफ्स तो हैं, वो ढलाव वाले पहाड़ होते हैं, वो क्लिफ्स के बारे में बोल रहे हैं। सिटी गार्डन ये सब तो आप सारे समझ रहे हैं, सिंपल वर्ड्स में लिखा है और अच्छा पोएम है, बहुत अच्छा पोएम है। आप लोग सब इसको ज़रूर पढ़ें, वीडियो को देखें तो अब आपको पोएम पूरा क्लियर हो जाएगा। थैंक यू।